सुबह सुबह पत्नी ने पति से न्यूज़पेपर मांगा। पति, कितनी बैकवर्ड हो तुम, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है और तुम फिर वही न्यूज़पेपर मांग रही हो। ये मेरा टैब ले लो। पत्नी ने टैब लिया और उससे कॉकरोच मार दिया। पति बेहोश के एफएफबी की सलाह। पत्नी जो मांगे चुपचाप दे दो, अपनी होशियारी अपने ऑफिस में ही दिखाओ। खत्म। एक लड़के ने फेसबुक पे स्टेटस डाला, शुक्र करो कि मेरी कोई मुमताज नहीं, वरना हर गली में एक एक ताजमहल होता। उस पे उसकी पड़ोसन ने कमेंट किया, पहले घर में लेटरिन तो बनवा ले, पूरा घर सुबह सुबह लोटा लेकर खेत में जाता है, ताजमहल बनवाएगा भिखारी। हवलदार, सर, दशहरा पर सभी कैदियों ने जेल में रामायण प्ले किया था। जेलर, ये तो अच्छी बात है, इसमें इतना परेशान क्यों हो रहे हो? हवलदार, सर, परेशानी ये है कि हनुमान जी बना कैदी अभी तक संजीवनी लेकर वापस नहीं आया। एक चिड़ियाघर में एक तोते के पिंजड़े के बाहर लिखा था, इंग्लिश, हिंदी और भोजपुरी बोलने वाला तोता। एक आदमी ने इस बात को टेस्ट करने के लिए तोते से पहले इंग्लिश में पूछा, हु आर यू? मैं तोता। आई एम पैरट। आदमी हिंदी में, तुम कौन हो? तोता, मैं एक तोता हूँ। आदमी इस बार भोजपुरी में, तू के हऊ? तोता, तहार बाप ससुरऊ। एकई बतिया चार बायरी पूछत हउए सारे, पटक के लतिया देव। मास्टर जी, 2 में से 2 गईल त कितना बचल? गोलुआ, ना बुझाइल गुरुजी। मास्टर जी, रे बहुचट, मान ले तोरे पास 2 लिट्टी बा और दोनों ते खा गईले, त तोरे पास का बचल? गोलुआ, चोखा गुरुजी, चोखा बचल। पति और पत्नी तलाक के लिए कोर्ट पहुँचे। जज, तुम दोनों के 3 बच्चे हैं, फिर उनको आपस में कैसे बांटोगे? काफ़ी देर तक पति पत्नी दोनों आपस में चर्चा करते हैं। पति, ठीक है जज साहब, हम अगले साल एक और बच्चे के साथ आएंगे। जोक्स अभी ख़त्म नहीं हुआ है। 9 महीने बाद दोनों को जुड़वा बच्चे हो जाते हैं। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं?